आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ एक मिल्टन बोंत्रा साइकिल विथ डबल शॉकर। चलिए इसका आज अनबॉक्सिंग करते हैं। इसे मैंने कम से कम 4-5 दिन हुए हैं इसे लेने। ये मुझे 5000 में मिल गया है। ये देखिए, ये है बोंत्रा। आगे का शॉकर है, ये पीछे का, ये इसका क्रियल है। देखिए देखिए कितनी अच्छी है साइकिल। इसका हैंडल बार देखिए, ये देखिए इसका डबल शॉकर। ये जर्किन पे होता है। ये इसका ब्रेक वायर है। ये इसका ये शॉकर है। फिर ये लॉक साइकिल। ये इसमें पावर ब्रेक मिलते हैं। देखिए दोनों में आगे पावर ब्रेक मिलते हैं। यहाँ भी पावर ब्रेक, डबल सस्पेंशन। देखिए सैमसंग, ये देखिए। बाय फ्रेंड्स, पर चैनल को प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। वीडियो पसंद नहीं आए तो डिसलाइक कर दीजिएगा। थैंक यू फ्रेंड्स।